ने तो एग फ्राई किया है, टोस्ट किया है। इब्राहिम को भी टोस्ट दूध में भिगो के दे रही हूँ। इसमें नट्स पाउडर मिलाया हुआ है। इब्राहिम का अंडा है। ये रहे इब्राहिम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ تین آدمیوں کی دعا رد نہیں ہوتی، ایک روزہ دار کی افطار کے وقت، دوسرے عادل بادشاہ کی، تیسرے مظلوم کی، جس کو حق تعالی شانہو بادلوں سے اوپر اٹھا لیتے ہیں اور آسمان کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، اور ارشاد ہوتا ہے کہ میں تیری ضرور مدد کروں گا، گو کسی مصلحت سے کچھ دیر ہو جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ خود حق تعالی شانہو اور اس کے فرشتے سحری کھانے والوں پر رحمت نازل فرماتے ہیں۔ حضرت عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے قریب ارشاد فرمایا کہ رمضان کا مہینہ آ گیا ہے جو بڑی برکت والا ہے، حق تعالیٰ شانہو اس میں تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں اور اپنی رحمت خاصا نازل فرماتے ہیں اور خطاؤں کو معاف فرماتے ہیں، دعا کو قبول کرتے ہیں، تمہارے تنافس کو دیکھتے ہیں اور ملائکہ سے فخر کرتے ہیں، بس اللہ کو اپنی نیکی دکھلاؤ، بدنصیب ہے وہ شخص جو اس مہینے میں اللہ کی رحمت سے محروم رہ جائے۔ صدق اللہ العظیم۔ تھوڑے سے پھول نکلے، ابھی گلاب میں آنے باقی ہیں۔ آج کا لنچ ہے، تہری بنائی ہوئی ہے، آلو کی تہری ہے، رائتا ہے، اچار ہے، سیلڈ بنائی ہوئی ہے۔ بس آج یہی لنچ کریں گے، آج ہمیں باہر جانا ہے تو بس جلدی سے نکلیں گے۔ ابراہیم، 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 مجھے آج شاپنگ کرنے گئے تھے رمضان کی، تو میں نے کہا کہ رمضان شاپنگ دکھاتی ہوں آپ کو، کیا کیا لیا ہم نے۔ سب سے پہلے تو جانا کی ڈیٹ سے، یہ فلسطین سے آئی ہیں، میرے فلسطین ہیں تو وہیں سے لیتے ہیں ہم۔ یہ گریک یوگرٹ لیا ہے، اور میرے ہسبینڈ کھاتے ہیں، 2.25 کرون کے لگے تھے وہ لے لیا۔ کیچ اپ 10 کرون کا مل گیا، بہت اچھی کمپنی کا۔ سویٹ کنڈینس ملک لیا، تکا بوٹی مسالہ بھی میں نے ایک پیکٹ لیا، ایک آدھا میرے پاس رکھا ہوا تھا۔ چائے کی پتی ختم ہو رہی تھی، یہ ٹی بیگس ہیں، 300 ٹی بیگس ملتے ہیں ٹپال دانے دار کے، ایکسٹرا اسٹرانگ ہے، بہت اچھا فلیور ہوتا ہے، یہ لیا۔ اور ہم نے اولیو آئل لیا کے ٹی سی والوں کا۔ یہ چکن کے سموسے لے لیے میں نے، آلو کے سموسے میرے پاس رکھے ہوئے ہیں تو صرف یہ لے لیے میں نے۔ کیوڑا واٹر ختم ہوا ہوا تھا، مسٹرڈ آئل چاہیے تھا مجھے، ابراہیم کی مالش کرنے کے لیے چاہیے ہوتا ہے، اس وجہ سے لیا۔ 1 kg کیرٹس لیے، یہ بھی ابراہیم کی وجہ سے ہی لیے۔ بے لیوس ختم ہوئے ہوئے تھے وہ لیے، کڑی پتہ بھی چاہیے تھا لیکن وہ نہ مل سکا۔
वेजिटेबल्स में बस करेले लिए हैं, लौकी, भिंडियाँ लिए हैं थोड़ी सी, इसका मैंने सालन बनाना है, टमाटर लिए हैं, बस ये है, भिंडियाँ थोड़ी सी लिए हैं, तो नान मिल गए मुझे, तीन नान लिए मैंने। कभी रमज़ान में लेट हो जाए तो इंसान के पास होते हैं, इंसान खा सकता है इसको। बेनीन के नान हैं, बहुत मज़े के होते हैं, इनको तल के भी खाया जा सकता है कीमे के साथ। चीज़ ख़त्म हो गई थी, ओस्त वो ली, बीफ का कीमा लिया है मैंने, और मटन लिया। अभी इनकी थैलियाँ बनानी है, इनको साफ़ करना है, एक लंबा प्रोसेस है। अब हम 8:30 बजे घर पहुँचे हैं और ये सारा काम करना है। सब्जियों में ये सब लहसुन अदरक, ताकि मैं पेस्ट बना के रख दूँ, पूरे रमज़ान बनाना ना पड़े, और एक्स्ट्रा रख लूँगी। वेजिटेबल्स में बस ऑरेंजेस लिए थे, केले थे, अनार लिया, और एक जेली का पैकेट लिया है मैंने अहमद का, कस्टर्ड बनाना हो या इब्राहिम को कभी दे देती हूँ इसके लिए लिया है। अब थोड़ी थोड़ी सा मीठा दे देती हूँ मैं इब्राहिम को। बस ये सब थे, कंडेंस मिल्क भी लिया था। ये मेरी छोटी सी शॉपिंग थी, बेसन वगैरह मेरे पास रखा हुआ है, इतना ज़्यादा मुझे ज़रूरत नहीं थी, और बाकी की चीज़ें फ्रूट वगैरह तो मैं फ्रेश लूँगी, फ्रूट चाट के लिए मैं फ्रेश ही लेती हूँ। वैसे भी बहुत चलता है हमारे यहाँ फ्रूट, अगर थोड़ा सा ले लूँ तो। ये बाद में मैं लेके आई हूँ ब्राउन शुगर, ये दूध लाई हूँ, 3.5 है ये, फैट है इसमें, और कोमलटी लाई हूँ, ये बहुत अच्छी होती है चाय बच्चों के लिए, ख़ास तौर से अगर उनका गले में दर्द हो, नोज़ ब्लॉक हो, उसके लिए। ब्लूबेरीज, ये मेरी आज की शॉपिंग है। लेकर आई थी तो मैंने हाफ हाफ केजी की ना 6 पैकेट्स बना लिए हैं। हाफ़ केजी हमारे लिए बहुत होता है, 2 लोग हैं हम, और कोई सब्ज़ी भी डाल लेते हैं तो काफ़ी चलता है। तो 6 पैकेट्स ले आई हूँ, अब इनको मैं फ्रीज़ कर दूँगी। आज फ्रीज़र क्लीनिंग का सोचा हुआ है, काफ़ी बर्फ़ है, मेल्ट हो रही है, जल्दी से ये हो जाए तो फिर मैं सारी चीज़ें रखूँगी, गोश, चीज़, इब्राहिम के खाने सब अभी बाहर रखे हुए हैं। यहाँ मीट भी क्लीन कर रही हूँ साथ साथ, ताकि इब्राहिम के उठने से पहले सारे कर लूँ और थैलियाँ बना के रख दूँ। आधा हुआ है, आधा रहता है। अच्छा है रमज़ान से पहले सारा गोश्त आ जाओ, फ्रीज़र क्लीन हो जाए ना तो बहुत तसल्ली हो जाती है दिल को। फ्राइज, मटर सारे साफ़ कर लिए हैं मैंने, नान जो लाई थी वो रखे हुए हैं, हरा धनिया, हरी मिर्ची मैं फ्रीज़ करती हूँ, कि यहाँ कोई करीबी पाकिस्तानी दुकान नहीं है तो मुझे इस तरह से ही रखना पड़ता है फ्रीज़ करके। ये क्लीनिंग हो रही है सारी मीट की। स्प्रिंग में ये बर्ड आता है, इतनी प्यारी आवाज़ निकालता है, स्प्रिंग के सीज़न में आता है ये। कहीं और से आवाज़ सुन के उसको जवाब दे रहा है। प्यारी आवाज़ है इसकी। हमारे स्टोर्स हैं घर के बाहर, इसकी छत पे बैठी है, फूल भी निकल रहे हैं स्प्रिंग की। फ्रीजर की मेल्टिंग अभी तक जा रही है, थोड़ा सा रह गया बस, काफ़ी टाइम लेता है। आप स्प्रे बोतल में गर्म पानी भर के इसके ऊपर छिड़कते हैं और छोड़ दें तो फिर ये मेल्ट होता रहता है, लेकिन टाइम लगता है इसमें।
इधर मैंने मीट की थैलियाँ बना ली हैं, 3, 3, 6, 7, 8 थैलियाँ बनी हैं, हैं तो छोटी छोटी क्योंकि इसमें 4-5 बोटियाँ होती हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड मौसी नहीं खाते हैं ज़्यादा शौक से, मैं नहीं खाती मटन, मैम नहीं खाती, मैं बीफ और चिकन ही खाती हूँ। तो ये 8 थैलियाँ ये बन गई हैं और 2 मैंने इसमें ज़्यादा डाली है मीट, एक में मैं स्टू बनाऊँगी मटन स्टू और एक में मटन कढ़ाई बनाने के लिए। तो ये मेरा मीट क्लीन हो गया है, मैंने ये कम मीट था और थैली का ज़्यादा बड़ी हो जाती है और स्पेस ज़्यादा लेती है, तो मैंने ऊपर से कट कर दिया उनको। अब ये 2 मैं अलग किसी पोर्शन में रखूँगी वरना मिक्स हो जाते हैं और पता ही नहीं चलते, तो ये अलग रखूँगी, अलग उसमें किसी में रख दूँगी और इसको अलग रख दूँगी। ये हैं छोटी छोटी सी थैलियाँ, हंस रहे होंगे आप देख के, ये 3 बोटियों की थैली बनाई है, लेकिन वाकई मैं नहीं खाती, मुझे तो ऐसा पता नहीं अजीब सा लगता है बस इसका मीट मटन का। दिया इसमें थोड़ी सी हल्दी और हरी मिर्च डाल के मैं इसको बॉईल करके रख लूँगी, फिर रमज़ान में ये होता है कि बस गोश्त भुना और उसमें डाल दिया, चिकन में डाल देती हूँ मैं तो, आसानी से पक जाती है चिकन, जल्दी पक जाती है, इतने में डीप फ्रॉस्ट होती है, इसको मैं इसमें डाल देती हूँ। थोड़ा सा पानी मैंने डाला है क्योंकि अपना भी पानी छोड़ती है और बहुत जल्दी पक जाती है, इस तरह से खुली भी पालक तो जगह बहुत लेती है, तो मैं बॉईल करके रख देती हूँ, हल्दी की वजह से इसका कलर ख़राब नहीं होता और हरी मिर्चों से ज़रा सा इसमें टेस्ट आ जाता है। जब ये बॉईल हो जाएगी तो मैं इसको ब्लेंड करके रख दूँगी, तो बहुत छोटा सा पैकेट बन जाता है। फाइनली मिशन कंप्लीट हो गया, मैंने लगा दिया कि ऊपर से अगर कोई पानी गिर तो सब मेरी ड्रॉस क्लियर हो गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। साहब भी उठ गए हैं, उन्होंने मुझे आज आराम से फ्रिज धोने दिया, फ्रीज़र शुक्र है। अबू आ जा, अबू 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 आ जा, अबू आ जा, बोलो।